गर्मी में इसे तो ज़रूर ट्राई करना, इट्स सो डिलीशियस। ये बहुत ज़्यादा अच्छा बनता है। बहुत दिन से मुझे ये फ़िड में आ रहा है, सो सोचा कि ट्राई करूँ। इसको अच्छे से पहले वॉश करके लेंगे एंड देन अराउंड 2-3 आवर्स मैं फ्रीज़ में रखेंगे। मैंने तो नाइट में रखा था, सो सुबह उठ के देखा, इट्स सो डिलीशियस। ये ऐसे ही खाने में बहुत अच्छा लगता है। तो फर्स्ट इसमें ऐड करेंगे थोड़ा-सा नमक, देन ऐड करियो पाउडर शुगर, मेरे पास नहीं था तो मैंने नॉर्मल शुगर ग्राइंड करके लिया है। देन इसमें ऐड करेंगे थोड़ा-सा मसाला एंड देन नींबू अच्छे से मिक्स करेंगे। इट्स सो डिलीशियस, ये बहुत टेस्टी लगता है। ट्राई इट वंस एंड सी यू इन द नेक्स्ट वीडियो। बाय बाय।